गुड मॉर्निंग। तो आज देख सकते हैं आज हमारे सभी ये गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, जो कि सभी मेरी गाड़ी आपको दिखा रहे हैं। ये सभी मेरी गाड़ी है और चलिए इस सभी का एक एक ट्राई करके दिखाएं। ये देखिए, ये जेसीबी, ये ट्रक, ये भी छोटा जेसीबी, बहुत बड़ा डम्फर, ये छोटा सा जीप, ये ट्रैक्टर डीजे वाला, ये प्लेन, दो प्लेन, एक तो ग्रीन एक तो येलो, एक तो पर्पल कलर का कार। वाह, बहुत ही अच्छा है इस वाला गाड़ी, बहुत ही अच्छा गाड़ी। सभी का कंटेंट करके हम दिखाते हैं आपको एक एक व्यू। बहुत ही प्यारी और बहुत ही नटखटी सी गुड़िया है। दोनों का अपने में ही गुस्साई रहती है, कभी इस टाइप कभी इस टाइप, और दोनों में ही गुस्साई बहुत ही रहती है। इन लोगों का गुस्सा बहुत ही आ जाता है जी। इनका नाम सोना है और इनका नाम मोना है। वाह, ये क्या कर दिया भाई। ये जेसीबी सबसे बहुत ही भारी जेसीबी पड़ है, सबको ये धक्के है। वाह यार, ये तो खुद ही पलट गया भाई। ये बहुत ही स्पीड पर है और सभी जहाजों को उठा के फेंक रहा है। ट्वाई ट्वाई, बहुत ही खूबसूरत नजारा है। वाह, इतना सारा खिलौना कहाँ से आया? क्या हो गया? एक गाड़ी पे चार चल गई, ये तो एक्सीडेंट हो गया। इस सबको हटाना पड़ेगा। वाह, वहाँ पे एक जहाज एक्सीडेंट हो चुकी है और यहाँ पे दो व्यक्ति गिर चुके हैं और ये देखिए बहुत ही बुरी तरह से घायल हो चुके हैं और इन दोनों को हटाना पड़ेगा। इस प्लेन को भी हटाना पड़ेगा। वाह, ये प्लेन को सीधा कर दिए। वाह, एक व्यक्ति का बहुत ही बुरी तरह से एक्सीडेंट हो गई है। वाह, इन लोग को हटाना पड़ेगा। ये देख सकते हैं, ये दोनों इन लोगों का बाजू अलग अलग हो चुका है। इनको ज्वाइन करने के लिए हम लोग व्यवस्था कर रहे हैं। ये डॉगी बहुत ही सही तरीके से हो चुका है और ये देखिए बहुत सारे खिलौने। ये सब दोनों गुड़िया भी गिर चुकी है। कैसे एक्सीडेंट हुआ है? वाह, इस गाड़ी का चक्का भी टूट गया है। वाह, ये गाड़ी का चक्का भी टूट गया है। ये देख सकते हैं, गाड़ी का चक्का भी टूट गया है और दो गुड़िया का भी एक्सीडेंट हो चुका। गुड़िया का भी बहुत बुरी तरह से एक्सीडेंट हो चुका है और दोनों को उठाना पड़ेगा। वाह, दोनों गुड़िया उड़ चुकी हैं और बहुत ही निराश है सोना मोना। और लोग को देख सकते हैं, पता नहीं क्यों इतने निराश है। खुशी हुई। ये तो डांस कर रही है। ओए, इसका नया गाड़ी आ चुका है और बहुत ही अच्छी लग रही है ये। वाह, ये मेरा जेसीबी जो पलटा हुआ तो बहुत ही सही हो चुका। वाह, ये दो गाड़ी पलटी हुई है, इन लोग को दोनों को सीधा करना पड़ेगा। वाह, एक मिनी बस है। वो मिनी बस। ये तो कार है भाई। ये तो इसको भी सीधा करना पड़ा। ये भी सीधा हो चुकी है और मिनी बस दोनों पलटी हुई है। वाह, ये बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। ये देखिए, यहाँ भी एक तो पड़ती हुई है, ये भी सीधा हो चुके हैं। और ये देखिए बहुत बड़ा डम्फर और ये किरान, ये दोनों जेसीबी ये माल लादने के लिए तैयार हो चुके हैं। वाह, एक तो जेसीबी यहाँ पर एक्सीडेंट कर चुका है। वाह, इसमें दो डॉगी भी हैं और पूरी तरीके से एक्सीडेंट हो चुके हैं और गाड़ी के दोनों पार्ट्स अलग अलग हो चुके हैं। बनाते हैं गाड़ी को और गाड़ी भी सीधी हो चुकी है और दो डॉगी भी गिरे हुए थे, वो भी सीधी हो चुकी है। बहुत ही अच्छी डॉगी है। इनका थोड़ा बाहर सीधा कर दिया जाए। इनकी ये देखिए, ये एक्सीडेंट पे इन लोगों का क्या हो चुका है। बहुत ही खराब तरीके। अच्छा है और बहुत ही प्यारा भी लग रहा है। ये देखिए, इसका एक्सीडेंट में से इसका जो मुंह है बहुत ही विकार हो चुका है। वाह, वाह, डम्फर पगला गया क्या भाई? वाह, ये तो सबको ठेरा है, ये डम्फर। वाह, पंफर ये सबको ठेरा है भाई। ये सब क्या कर दिया? ये देखिए, यहाँ पे एक तो व्हील मछली आ चुकी है टायर के नीचे और बहुत ही बुरी तरीके से इन लोग को एक्सीडेंट करने का ये काम कर रहा है। आज दिन भर एक्सीडेंट नहीं चलेगा। चलिए इन लोग को सभी इसमें से निकालते हैं। ये सब तो दोनों निकल चुके हैं लेकिन बहुत भी। ये देखिए, डॉगी था बहुत ही मंकी, बहुत ही बुरी तरीके से। ये देखिए, ये बड़ी सोना भी आ चुकी हैं और ये गाड़ी चला कर दिखाएंगे आपको। ये पीपी वाला गाड़ी चला कर दिखाइए तो। हाँ, ये वाह, ये रिमोट वाला गाड़ी है। वाह, ये एक्सीडेंट करेंगे क्या भाई? पीछे करो, थोड़ा सा पीछे करो। ये वाह, ये क्या सब एक्सीडेंट करेंगे क्या भाई? पुलिस हो गई, यह सब क्या कर सकती हैं आप? ओह वाह,
वाह वाह वाह, नो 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 नो, बैक अप बैक अप। वाह, ये आपकी बहुत ही गाड़ी अच्छी लगी है। हमको गाड़ी देंगे क्या ये? सुना, हमको गाड़ी देंगे क्या है ये? वाओ, म्याऊ, म्याऊ। ये क्या कर दिया? ये तो तीनों को ठेल दिया। ये बहुत स्पीड ठेल रहा है। अब क्या हो गया? ये देखिए, ये क्या कर दिया भाई, ये क्या कर दिया? डंप बहुत ही बदमाशी कर रहा है। ये देखिए, सभी को चपेट दिया। ये क्या हो गया? वाओ वाह, सभी चीज को नीचे के पीछे करो भाई, पीछे करो। ये था, ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये बहुत ही गलत कर रहा। वाह, ये वाह वाह, ये तो चढ़ के डंपर इसके ऊपर। वाह, ये तो डंपर इसके ऊपर चढ़ गया। वाह, ये देख सकते हैं डंपर बहुत ही बदमाश है और इसका जो ड्राइवर है बहुत ही दिक्कत कर रहा है। एक की गाड़ी ये ऊपर चढ़ गई, ये देख सकते हैं। ये डंपर, ये और ये किरान भी बहुत ही स्पीड में और बहुत ही अपने घमंड में दिखा रहा है, बहुत ही स्पीड चढ़ को और सबको गिराने की कोशिश करती है। इसके ऊपर जान में नहीं है तो डंपर। वाह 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 वाह, ये आप देख सकते हैं। हम बहुत ही डंपर की कोशिश कर रहे हैं गिराने के लिए, लेकिन नहीं गिर पा रहा है। कितनों जेसीबी है और कार है। वाह, ये तो ठेल दिया भाई इसको। अरे अरे अरे, वाह, उसको ठेल दिया भाई। वाह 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 वाह, ये कैसे ठेल दिया? चक्का भी नाचने लगा है। इसका चक्का भी कैसे नाचने लगा है? ये क्या कर दिया भाई? डंपर को भी बहुत ठेल रहा है, बहुत स्पीड। पुलिस वाला गाड़ी बहुत ही बदमाश हो गया है। अब ये दोनों को देख सकते डंपर। वाह, और ये क्या कर दिया? अरे अरे अरे, वाह वाह, इसको भी ठेर दिया। ये बहुत ही बदमाश गाड़ी हो चुका। अरे, अब देख सकते हैं इसको, बहुत ही बदमाशी, बहुत ही स्पीड से कर रहा है। और ये देखिए, और ये देखिए, ये देखिए इसके बदमाशी करना। वाह, इसको कितना स्पीड ठेर रहा है। अरे अरे अरे, वाह वाह, ये देखिए, ये डंपर को ठेलने की कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं चल रहा। ये देखिए, वाह, थोड़ा सा ठेल दिया। और देखिए, वाह वाह, ओ, सभी को मारने लगती है और सभी को मारने लगती है। वाह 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 वाह, ये देखिए चढ़ गया डंपर उसके ऊपर, कार के ऊपर। आप देख सकते हैं कार क्या कर सकती है। वाह वाह, ये देखिए कार कैसी करी। वाह वाह वाह, है दोस्तों, तब करके गुड नाइट। आप देखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी वीडियो को बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।